नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक आहूजा का 250 एसएस से 250 लेके आया हूँ। दोस्तों, जैसे कि सेटअप देख रहे हैं कि हमने ऑन कर रखा है, बट इसमें किसी प्रकार का ऑडियो नहीं है। ओके दोस्तों, मैं चेक पिन लगा करके आपको ऑडियो चेक करा देता हूँ। जैसे कि मैंने ऑक्स 1 में और 2 को दोनों ही लेवल को 7 पे किए हुए हैं और मास्टर को भी। और देख सकते हैं सिलेक्टर स्विच को मैंने दाहिना बायां किया ऑक्स में मोड में, बट हमारे यहाँ पे किसी प्रकार का ऑडियो नहीं है। ऐसा क्यों है सर? सो हम इसे देखते हैं दोस्तों। चलिए, इससे पहले हम सेट को बारीकी से देखेंगे और उसके बाद हम इसे सप्लाई चेक करेंगे। सो मैं मीटर से आपको वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ कि कई बार वोल्टेज नहीं होने की वजह से भी होता है, बट ऐसा नहीं है। ओके दोस्तों, देख सकते हैं 30 वोल्ट के आसपास मेरा डीसी वोल्ट कंडेंसर पे बन रहा है और हमारा फ्यूज में भी दोनों तरफ 25-25, 30-30 वोल्ट बन रहे हैं। ओके दोस्तों, ऐसे ये तो हमारा ठीक है, बट इसके बावजूद भी हमारा सेट में ऑडियो नहीं है। सो फ्रेंड्स, ये 78 वाट का जो हमारा रेगुलेटर ट्रांजिस्टर लगा हुआ है 7818, इसके मैंने प्रीसेट में वोल्टेज चेक किया तो 17 वोल्ट आ रहा है। सो फ्रेंड्स, चलिए हम ड्राइव वोल्ट चेक करते हैं ट्रांजिस्टर के दोनों साइड पार्ट 1 पार्ट 2 में जो लगी हुई है, बट यहाँ कोई किसी प्रकार का ड्राइव वोल्ट नहीं आ रही है, क्योंकि मेरा मीटर 20 के रेंज में है डीसी मोड में। ओके दोस्तों, जैसे कि ये और भी दोनों पार्ट में 2 हीटसिंक लगे हुए होते हैं जो कि आउटपुट मॉड्यूलर होते हैं। ओके दोस्तों, जैसा कि इस हमारे दूसरे साइड भी ड्राइव वोल्ट नहीं आ रही है और कभी कभी शो कर रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि डीसी वोल्ट का फीडबैक मिलता होगा। सो फ्रेंड्स, जैसे ही मैंने 200 के रेंज में किया तो हमारा 30 वोल्ट तो ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पे आ रहे हैं और एमीटर हमारा ग्राउंड होता है रेजिस्टेंस के माध्यम से। सो हमारा ओवरलोड स्विच पे भी हमारा वोल्टेज आ ही रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, अब हमें इसे देखना है कि इसमें क्या फॉल्ट है। इससे पहले हम इसे ड्राइवर कार्ड को बाहर निकालेंगे। सो जैसा कि मैंने बताया कि ड्राइवर कार्ड को बाहर निकालना है, और चूँकि मैं इसे बाहर निकाल चुका हूँ और आप इसे अच्छी तरीके से स्टैंड कर लें ताकि चेक करने बने। ओके दोस्तों, मैंने उंगली की सहायता से सारे रेजिस्टेंस कंपोनेंट्स को साफ़ किए हैं ताकि इनमें से कोई जले हुए तो ना दिखे। ओके दोस्तों, इसे पहले होल्ड करना होगा। आप किसी भी चीज़ के माध्यम से इसे स्टैंड कर ले। ठीक है दोस्तों, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप इसी प्रकार से मीटर की सहायता से इसके वोल्टेज को चेक करें। सो फ्रेंड्स, बने रहिए हमारे चैनल पे। मेरा नाम है आलोक, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे सर्विस सेंटर का नाम है, दुकान का नाम है। ओके दोस्तों, और हमारे वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और हमारा बेल आइकन नोटिफिकेशन कॉल का आप प्रेस करें। और दोस्तों, जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ कि हमारा रेगुलेटर ट्रांजिस्टर 18 और ये 4007 है ट्रांजिस्टर है। इनके कलेक्टर पे हमारे कोई वोल्टेज नहीं है। ओके दोस्तों, ऐसा क्यों हो रहा है? सो इसे हम चेक कर लेते हैं। फिर से हम दिखा रहे हैं आपको। जैसे कि ये हमारा IN 4007 है, डायोड है, इनके पाथ पे आनी चाहिए थी 30 वोल्ट की सप्लाई, जो नहीं है, वो मिसिंग है। सो क्यों नहीं आ रही है? इससे पहले हम DT ट्रांसफार्मर ओके हम DT पे चेक करते हैं। जैसे कि आउटपुट में तो कोई सप्लाई नहीं है और इनपुट में भी हमारा यहाँ पे 30-30 वोल्ट आनी चाहिए थी, क्योंकि ट्रांजिस्टर के माध्यम पे DT पे आते हैं। सो फ्रेंड, मैं 7818 का ग्राउंड को माध्यम से आपको चेक करा रहा हूँ, क्योंकि इस पे आनी चाहिए थी 30-30 वोल्ट। सो फ्रेंड्स, हम बारीकी से इनके जितने भी वायर हैं उन पे चेक करेंगे एक एक टर्मिनल पे। जैसा कि मैंने दिखा रहा हूँ आपको, देख सकते हैं 25 वोल्ट सप्लाई आ रही है एक पे
चूँकि इसके माध्यम से 18 काम कर रहा और 31 वोल्ट भी आ रही है, जिसके माध्यम से हमें ये 4007 ट्रांजिस्टर वर्क करनी चाहिए थी, सो नहीं है। ओके फ्रेंड्स, इसी प्रकार से डायोड पे हमारे नहीं मिल पा रहे हैं वोल्टेज। सो फ्रेंड्स, इसे पलट के देखते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि ट्रैक व्रैक जला हुआ हो या मिसिंग हो, टूटा हुआ हो। सो फ्रेंड्स, मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ जूम करके। जैसे ही मैंने सेट को, ड्राइवर कार्ड को मैंने पीछे की ओर पलट के देखा तो पाया कि एक जगह प्रिंट जली हुई है जो दिख नहीं रही सही से, बट वो जली हुई है। सो मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ, जूम करके देख सकते हैं आप। सो फ्रेंड्स, ये किस प्रकार से उंगली के माध्यम से मैंने जो ऐसे ही टच किया तो वो प्रिंट कटी हुई है, जली हुई है। सो फ्रेंड्स, क्यों ये इसका प्रिंट जलने का क्या कारण है, सो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इससे पहले हम यहाँ वोल्टेज चेक करते हैं। जैसे ही मैंने चेक किया तो 30 वोल्ट तो आ रहे हैं, बट डायोड के पे तो हमारे सप्लाई नहीं है क्योंकि ये ट्रैक जली हुई है। सो फ्रेंड्स, सेट को हम अब ऑफ करते हैं क्योंकि कंटिन्यूटी मोड में या डायोड मोड में हमें इसे चेक करना होगा, ट्रांजिस्टरों को और डायोड को। इसके लिए हमें बजर मोड या डायोड मोड में मीटर को रखना होगा। सो फ्रेंड्स, जैसे ही मैंने डायोड को चेक किया तो हमारे डायोड वन साइडेड 0 शो कर रहे हैं और दूसरे साइड नहीं, फिल्ट्रेशन का टॉलरेंस शो कर रहे हैं। ओके दोस्तों, मैंने दूसरे डायोड को चेक किया तो ये हमारा 0 बताए और दूसरे साइड से भी, चूँकि ये डायोड फुल्ली शॉर्टेड है। ओके दोस्तों, इसी के कारण से हमारा ये ट्रैक जल चुका है। सो सबसे पहले हम डायोड को निकालेंगे और इससे पहले हम ट्रांजिस्टर को बेस और एमीटर पर चेक करेंगे। चूँकि ओम्स रेंज में तो हमारा ये रजिस्टर तो ठीक शो कर रहा है, बट चलिए चेक करते हैं। पहले डायोड लगाएंगे इससे पहले इस कार्ड को ड्राइवर कार्ड स्टैंड से बाहर निकालना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, मैं ऊपर से भी एक बार चेक कर लेता हूँ ताकि आप देख पाएँ कि किस प्रकार से कौन से डायोड शॉर्ट है। ओके दोस्तों, जैसे ही कंटिन्यूटी मोड में मैंने रखा है, सो फ्रेंड्स इसे डायोड मोड में चेक करिए। आप दोनों ही मोड में चेक कर सकते हैं। जैसे कि डायोड मोड में देख सकते हैं 0 शो कर रहे हैं और दूसरा हमारा टॉलरेंस कर रहे हैं, ये हमारा फुली शॉर्टेड है। ओके दोस्तों, चलिए हम इसे सबसे पहले तो इन दो डायोडों को चेक करेंगे, ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद फिर पुनः चेक करेंगे कि इसमें कौन सा शॉर्ट है। ओके दोस्तों, आप बने रहे इसी प्रकार से हमारे चैनल पे। मेरा नाम है आलोक, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। और फ्रेंड्स, आप हमारे वीडियो को फुल वॉच करें, इससे आपको बेसिकली नॉलेज बढ़ेंगे और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देख सकते हैं दोस्तों, जैसे ही मैंने डायोड को चेक किया तो इसमें कुछ टॉलरेंस शो कर रहे हैं, चूँकि ये सही नहीं है क्योंकि डायोड अक्सर ये हमारा शॉर्टेज है, वन साइडेड शो करते हैं अगर ठीक होगा तो। अगर दोनों साइड लीकेज या शॉर्टिंग शो कर रहा है तो हमारा ख़राब है। जैसे कि पहला डायोड तो मैंने चेक किया वो ख़राब है और दूसरे वाले को जैसे ही चेक किया तो वो वन साइडेड शो कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए हम इसे पहले बाहर निकालेंगे और फिर चेक करेंगे। जैसे कि ट्रांजिस्टर के एमीटर और बेस को मैंने चेक किया तो ट्रांजिस्टर तो ठीक बता रहे हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इन दोनों डायोड को बाहर निकालेंगे और फिर इसमें नया डायोड डालेंगे। सो फ्रेंड्स, इस समय आप कोई भी डायोड डाल सकते हैं, क्योंकि इसमें 4007 लगी हुई है। इसके जगह पे आप कोई सा भी डायोड डाल सकते हैं, 5399 हो या VF159 हो, 157 हो। ओके दोस्तों, चलिए मैं कंटिन्यूटी रेंज में 0 मेरा मीटर शो कर रहा है। मैं फिर से डायोड को चेक करता हूँ। जैसा कि मैंने एक को चेक किया तो ये 0 बता रहा है, चूँकि ये हमारा शॉर्ट है, फुल्ली शॉर्ट है। ओके दोस्तों, क्योंकि डायोड कभी भी 0 नहीं शो करता है अगर ओके रहने पे।
सो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं किस प्रकार से 0 0 शो कर रहा है। ये हमारा फुल्ली डायोड शॉर्ट है ये। तो चलिए मैं बारीकी से फिर से आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, अब हम दूसरे वाले डायोड को चेक करेंगे। इससे पहले हम ट्रांजिस्टर को चेक करते हैं। हमारा ट्रांजिस्टर पे बेस एमीटर पे 150 से लेकर के 140 तक का ओम्स शो करनी चाहिए इम्पीडेंस, चूँकि ये ठीक ही बता रहे हैं। ओके दोस्तों, बट लोड पे क्या होगा पता नहीं। इससे पहले डायोड को चेक करते हैं। आपको बार बार दिखा रहा है, जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि इसके ट्रांजिस्टर के बेस और एमीटर पे 140-150 ओम्स के आसपास रेगुलेशन शो करनी चाहिए। सो कर रहे हैं 120 और 140 के बीच में कर रहे हैं। ओके दोस्तों, चलिए इससे पहले हम डायोड को चेक करें। ओके, इसी प्रकार से आप दोनों डायोड को बाहर निकालें, क्योंकि एक तो फुल्ली शॉर्ट है। सो उसे हम बाहर निकाल लेते हैं और फिर हम देखते हैं कि इसमें इसे लगाने के बाद क्या फॉल्ट आता है। ओके दोस्तों, जैसा कि मैंने दोनों ही डायोड को बाहर निकाले हैं, क्योंकि एक लीकेज है और दूसरा शॉर्टिंग है। सो फ्रेंड्स, मैंने डायोड को बाहर निकाल लिए हैं और पुनः फिर हम इसे चेक करेंगे ट्रांजिस्टर को। ओके दोस्तों, जैसा कि मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं बेस एमीटर पर किस तरह से 120-140 के आसपास हम शो कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें इसमें डायोड डालने हैं। उसके बाद कंफर्म करना है कि हमारा ये ट्रांजिस्टर ओके है या कोई प्रॉब्लम है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जैसा कि मैंने बताया कि इस जगह पे आप ये हमारा 5399 डायोड है और आप इसके जगह पे 4007 BF159 157 कोई सा भी डायोड आप इसमें डाल सकते हैं। सो जब भी आप डायोड डालें तो पहले सिंबल ज़रूर देख लें कैथोड एनोड का, नहीं तो ऐसा अगर इनमें उल्टा अगर लगाते हैं तो आपका शॉर्ट सर्किट का प्रॉब्लम आएगा और प्रिंट ब्रेक कर जाएंगे, सेट डेड हो जाएंगे। ओके दोस्तों, इससे पहले आपको बारीकी से प्रिंट को साफ़ कर लेने हैं, क्योंकि काफ़ी पुराना बोर्ड है जिसमें सल्फर है लगी हुई। जिससे मैं ट्यूजर की सहायता से इसके होल्स को थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ताकि डायोड हम लगा पाएँ आसानी से। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से अगर आपको भी परेशानी हो तो इस तरह से कर लेने हैं साफ़। और उसके बाद आप फिर इसमें जो भी कंपोनेंट लगाने हो, जैसे कि मैं इसमें डायोड लगा रहा हूँ, सो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ओके दोस्तों, आप बने रहिए हमारे चैनल पे। सो फ्रेंड्स, मैं आपसे अनुरोध है कि आप जब भी डायोड या कोई भी चीज़ कंपोनेंट लगाएं तो उसका प्लस माइनस देखना ज़रूरी है। उसको सिंबल के अनुसार लगाएं, क्योंकि डायोड में कैथोड और एनोड दोनों ही होते हैं। ओके दोस्तों, आप सिंबल के अकॉर्डिंग ही लगाएं कोई भी कंपोनेंट को। ख़ासतौर से डायोड और फिल्टर जो कंडेंसर होते हैं हमारे इलेक्ट्रोलाइट, उनको सिंबल देख के ही लगाने चाहिए। ओके दोस्तों, इस तरह से हम डायोड तोला पीसीबी में माउंट कर चुके हैं। इसमें हम अच्छी सोल्डरिंग, बेहतर सोल्डरिंग के लिए हमें पेस्ट लगाना अनिवार्य है और उसके बाद पुनः हम इसे सोल्डरिंग करेंगे। और सो फ्रेंड्स, ये जो हमारा ट्रैक कटी हुई है तो हम इसे डायोड के लेग से ही इसको सोल्डरिंग कर लेंगे। सो इसे सोल्डरिंग करने के लिए दोस्तों हमें ये ड्राइवर कार्ड स्टैंड को खोलना पड़ेगा, तभी हम बेहतर सोल्डरिंग कर पाएंगे। ओके दोस्तों, इस प्रकार से आपको इसे खोल करके स्टैंड को हटा लेने हैं और उसके बाद आप इसे सोल्डरिंग कर सकते हैं, जैसा कि मैं आपको उंगली की सहायता से दिखा रहा हूँ और बहुत ही बारीकी से आपको समझा रहा हूँ मैं। सो फ्रेंड्स, आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें और लाइक एंड शेयर करें। और कृपया आप सभी से अनुरोध है कि मैं जो भी वीडियो को आप तक पहुंचाऊं, आप उन्हें फुल वॉच करें। इससे आपको बेहतर जानकारी मिल पाएगी। सो फ्रेंड्स, आप बने रहिए हमारे चैनल पे। मेरा नाम है आलोक कुमार पासवान।
न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरा दुकान का नाम है। ओके फ्रेंड्स, इसी प्रकार से आपको इसे सोल्डिंग करके कट कर लेने हैं और फिर हम इसे चेक करेंगे कि क्या हमारा ये सेट ओके हुआ है या नहीं। ओके फ्रेंड्स, चलिए हमें इसे पहले सेट को ऑन करने से पहले इसे आइसोलेट कर ले ताकि कहीं पे ये टचेड ना हो। अगर कहीं टचेड होगा तो फिर शॉर्ट सर्किट का प्रॉब्लम आ सकता है। सो फ्रेंड्स, मैंने जैसे ही सेट को कार्ड को पलट के ऑन किया तो फ्रेंड्स देख सकते हैं जैसे ही मैंने ऑन किया तो हमें इसमें ऑडियो का हमिंग आना शुरू हो गया। ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तों हमारा मास्टर और ऑक्स दोनों ही लेवल फुल थे। सो फ्रेंड्स, आप इसी तरह से सेट तो हमारा ओके हो चुका है। ओके फ्रेंड्स, ये इन दो डायोड की वजह से ये हमारा सेट वर्क नहीं कर रहा था, बट चलिए हम इसे सेट को डायरेक्ट में भी चेक कर लेते हैं क्योंकि वो सीरीज़ में था। सो फ्रेंड्स, ये टोन कंट्रोल ख़राब है और बेस कंट्रोल ठीक है। इससे आप चाहें तो बदल लें या ठीक है दोस्तों, इसे सुन सकते हैं आप किस प्रकार से ऑडियो है। ओके दोस्तों, मैंने सेट को ऑफ़ किया और ऑफ़ करने के बाद हम इसे चेक करेंगे कि हमारा ये जो ट्रांजिस्टर दोनों है क्या सही है या गलत है, क्योंकि ऑडियो तो हमारे आ रहे हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए मीटर की सहायता से फिर से हम इसे चेक करते हैं। ओके फ्रेंड्स, इसी तरह से आप ग्राउंड की सहायता से इसे ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पे आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस प्रकार से देख सकते हैं। 32 वोल्ट हमारे आ रहे हैं, 30 वोल्ट जो कि मेन सप्लाई है, जो जैसा कि मैंने बताया था कि इस पे आनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, ये हमारा सप्लाई तो ओके है, आ रहा है, चूँकि ये डायोड के माध्यम से आते हैं। और ये हम चलिए इसके बेस ड्राइव वोल्ट चेक करते हैं। जैसे कि वन साइड हमें 1.5 वोल्ट होनी चाहिए तो ये 1 वोल्ट है। ओके, इसी प्रकार से आप दोनों ट्रांजिस्टर के ड्राइव वोल्ट चेक कर सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं दोनों पे एक साइड हमारा किस तरह से 1.5 वोल्ट और 64 ड्राइव है और दूसरे पे हमारा ठीक है। ओके दोस्तों, ये हमारा गलत है। सो फ्रेंड्स, चलिए हम दोनों पार्ट 1 पार्ट 2 के दोनों मॉड्यूल बॉक्स जो है आउटपुट के उन पे चेक करते हैं। जैसे कि वन साइडेड हमारा जो ठीक कर शो कर रहे हैं और दूसरे साइड हमारा सही शो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये दोनों ट्रांजिस्टर ख़राब है। सो इनमें से ये वाले हमारे जो मैंने जिसको खोल रहा हूँ वो ख़राब है और दूसरा ठीक बता रहे हैं। तो इसके लिए दोस्तों दोनों को ही चेंज करना पड़ता है, क्योंकि ऐसे नहीं करने पे दोनों में इक्वल आपका ड्राइव वोल्ट नहीं मिल पाएगी। सो फ्रेंड्स, चलिए इसी प्रकार से इसे रिमूव कर लेना है, खोल लेना है और खोलने के बाद इसमें पुनः आप दूसरे ट्रांजिस्टर को लगाएं। सो फ्रेंड्स, मैंने दिखाया कि किस प्रकार से ट्रांजिस्टर को लीकेज चेक करना है, क्योंकि अक्सर डायोड शॉर्ट होने की वजह से या फॉल्ट के बर्न होने की वजह से ऐसा फॉल्ट आता है। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आप ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल लें। चूँकि मैंने पहले ही समझाया था, बताया था कि चलिए वो चेक तो कर लेते हैं, ऑडियो तो आ रहे हैं, बट दोनों ट्रांजिस्टर पे ड्राइव वोल्ट इक्वल नहीं है। अगर ड्राइव वोल्ट इक्वल नहीं होंगे तो ये प्रॉब्लम आएंगे कि कुछ देर बाद सेट बजने के बाद डेड हो जाएंगे। जिस तरफ आपका ड्राइव वोल्ट ज़्यादा है उस तरह का साइड ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप इसे अच्छी तरह से ट्रैक को साफ़ करें। और ये हमारे पास 2 बेल के ट्रांजिस्टर हैं जो कि 4007 है। और फ्रेंड्स, माइका में को अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद पेस्ट लगाने के बाद इसे फिर से दोनों तरफ ट्रांजिस्टर को इंस्टॉल करो और कर लेना है। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हमारे बेल का ट्रांजिस्टर है जो कि बहुत ही बेहतर क्वालिटी के हैं। मैं अक्सर बेल का ही ट्रांजिस्टर यूज़ करता हूँ और नहीं मिलने पर अदर यूज़ करता हूँ। सो फ्रेंड्स, हीटसिंक को सही से साफ़ कर लेना है, माइका को भी, और फिर इसमें हीटसिंक का माउंट लगाने के बाद आप इसे अच्छी तरीके से लगाएं। सो ताकि इसको हीटिंग के लिए सपोर्ट बढ़िया बेहतर मिल सके और हीटसिंक से सपोर्ट हो सके।
ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आप इसे भी दोनों माइका को वन साइड पेस्ट जो हीट कंपाउंड होता है उसे लगा लें, और लगाने के बाद इसे आप ट्रांजिस्टर पे भी लगा लें, उसके ट्रांजिस्टर के पीछे, और ताकि ये हीट ऑब्जर्व कर सके हीट सिंक के माध्यम से। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से दोनों ट्रांजिस्टर को आपको लगा लेने हैं जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ। और ये हमारे पास पेस्ट है जो हीट सिंक कंपाउंड है, इसे हम यूज़ करते हैं। आप भी इसी तरह का रख ले, कोई सी भी कंपनी का जो बेहतर हो। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से दोनों ट्रांजिस्टर पे पेस्ट लगाने के बाद कंपाउंड लगाने के बाद हीट सिंक कंपाउंड, और उसके बाद आप इसे पुनः टाइट करके सोल्डिंग कर लें। और जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस प्रकार से पेस्ट को लगाने हैं किसी तिनके या किसी चीज़ की सहायता से, ताकि आपके उंगली में भी ना लग पाए। और फ्रेंड्स, ट्रांजिस्टर को लगाते समय आपको ध्यान देना है कि लेग्स दोनों का इक्वल होने चाहिए तीनों, नहीं तो कई बार लगाते समय पीसीबी का प्रिंट टूट जाते हैं। सो इसलिए प्रिंट को साफ़ करना पड़ता है, और साफ़ करने के बाद इसे फिर लगाना पड़ता है। अक्सर ट्रांजिस्टर लगाते वक्त प्रिंट टूट जाते हैं, सो फ्रेंड्स इस बात का ध्यान रखें। ओके, इसी प्रकार से आप इसे दोनों ट्रांजिस्टर को लगाएं। चूँकि मैं इसमें 4007 लगा रहा हूँ, जो कि बेल कंपनी की है, बेहतर कंपनी है। और इसे लगाने के बाद फिर इसे आप अच्छी तरीके से हीट सिंक को से इसे टाइट कर लें, और उसके बाद आप टाइट करने के बाद ही इसे सोल्डिंग करें, ताकि आपको सोल्डिंग बेहतर हो सके। कई बार ऐसा होता है कि आप हीट सिंक से इसे टाइट ना करके सोल्डिंग कर लेते हैं, तो उसके बाद अगर आप टाइट करेंगे तो इसका पीसीबी का प्रिंट टूटने का डर रहता है। सो फ्रेंड्स, ऐसा अगर ना करें, मैं जिस प्रकार से आपको दिखा रहा हूँ उसी प्रकार से आप इसे लगाया करें जब भी ट्रांजिस्टर का फॉल्ट आए तो। ओके दोस्तों, जैसा कि मैंने ये से स्क्रू को लगा दिए हैं, और वाशर वगैरह जो भी है इनके सारे इसमें लगाने के बाद इसे मैंने फुल टाइट कर लिए हैं। और इसके बाद मैं इसे सोल्डिंग कर लेता हूँ पेस्ट लगाने के बाद। और ध्यान रहे, जब भी आप ट्रांजिस्टर को लगाएं तो उंगली की सहायता से टच करके प्रेस करें, ताकि हीट सिंक से टचेज ना हो, उस हिसाब से इसे लगाएं। अगर हीट सिंक से टचेज होगा तो शॉर्टिंग सर्किट का प्रॉब्लम आ सकता है। ओके दोस्तों, इस प्रकार से आपको बारीकी से सभी लेग्स को इक्वल कर लेने हैं, और उसके बाद आप इसे सोल्डिंग कर लें। सो फ्रेंड्स, मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि जब भी अब मैं कोई नया वीडियो डालूँ तब उसे फुल वॉच करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और कमेंट्स करें। और कोई भी कमेंट्स आप करें तो उसके फुल डिटेल बताएं हमें, ताकि मैं आप तक उसका प्रॉब्लम समस्या का समाधान बता सकूं मैं आपको। और हाँ दोस्तों, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल के बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल का बटन को दबाएं, ताकि आप तक नए नए वीडियो की जानकारी पहुंच सके। इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। सो फ्रेंड्स, इस प्रकार से मैंने दिखाया कि ये सोल्डिंग कर लेना है, और सोल्डिंग करने के बाद आप इसे अच्छी तरीके से पेस्ट वाले हिस्सों को साफ़ कर लेना है, ताकि डस्ट ना उस पर आके जम पाए। ठीक है दोस्तों, इसी तरह से उसे क्लीन कर लेना है चिवटी या किसी चीज़ की सहायता से। सो फ्रेंड्स, इसे जैसे कि मैंने सोल्डिंग किया, और अब मैं फिर इसे मीटर के सहायता से चेक करूँगा। सो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ओके फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं 41 कैसे हमारा 41 का ये ओम्स शो कर रहे हैं, और ये फिल्ट्रेशन से ऊपर नीचे होता रहता है। सो फ्रेंड्स, ये हमारा ठीक है, ओके हो चुका है। और अब मैं इसके ड्राई बोल्ट चेक करूँगा। सो इसके लिए मैं सेट को ऑन करते हैं, और फिर मैं इसे चेक करता हूँ। ओके दोस्तों, जैसे ही मैंने सेट को ऑन किया तो हमारा ऑडियो ग्रेड तो आ चुके हैं। सो चलिए मैं ड्राइव चेक कर लेते हैं। जैसे ही ड्राइव बोल्ट मैंने चेक किया तो 53 54 के आसपास मेरे दोनों ही
ट्रांजिस्टर के बेस एमीटर पर शो कर रहे हैं, चूँकि ये हमारा ओके हो चुका है और ये हमारा इक्वल हो चुका है। और दोस्तों 1 या 3 पॉइंट का टॉलरेंस चलता है, लेकिन 60-70 जो होगा इस प्रकार से, जैसे ही मैंने डायरेक्ट ऑडियो को क्लिक किया तो आपने ऑडियो आप सुन सके। ओके दोस्तों, किस प्रकार से। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से हमारा ये सेट ओके हो चुका है। तो मैं आपको ऑडियो सुना रहा हूँ कि किस प्रकार से उंगली टच करने पर आ रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, आप प्रीसेट को चेंज कर लें और देख सकते हैं जो प्रीसेट एंड किया हुआ है, तो आप इसके माध्यम से इसको सेंटर में कर लें और सेंटर में करके ड्राइव वोल्टेज सेट कर लें। अगर ड्राइव नहीं सेट अगर इक्वल हो पाता है तो आप इसे पुनः नया चेंज कर दें, जैसा कि मैंने इसे सेंटर में किया। और सेंटर में करने के बाद चलिए मैं आपको ड्राइव दोनों साइड दिखा देता हूँ किस प्रकार से कितने कितने आ रहे हैं। ओके, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। जैसे ही मैंने प्रीसेट को सेंटर में करके आप ड्राइव चेक किया तो ये हम देख सकते हैं, आपको मैंने फिर से दिखा दिया 50 और ये हमारा इसमें 51 है। ओके, इसी प्रकार से आपको आउटपुट वाले ट्रांजिस्टर पे भी ड्राइव वोल्ट चेक करने हैं, जैसा कि मैं कर रहा हूँ। 43 शो कर रहे हैं वन साइड। और चलिए मैं इसे पहले सेट को ऑन करके इसका ऑडियो चेक करता हूँ, जैसे कि ऑन है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं किस प्रकार से इसमें ऑडियो आ रही है, सुन सकते हैं आप। जैसे मैं मास्टर को कम किया और कम हो गया और क्रिएट क्लिक किया तो हमारा ऑडियो किस प्रकार से बन रहा है। सो फ्रेंड्स, हमारा सेट तो ओके हो चुका है। और चलिए हम ऑक्स 2 में भी चेक कर लेते हैं। इस प्रकार से आप सेट को एक एक करके ऑक्स 1 ऑक्स 2 को चेक कर लें। और फ्रेंड्स, चेक करने के बाद हम, जैसे कि मैंने बताया कि इसके प्रीसेट वगैरह जो भी है चेंज कर लेना है। सो फ्रेंड्स, हमारा सेट ओके हो चुका है। ओके फ्रेंड्स, हम इस प्रीसेट को हम चेंज करेंगे। इससे पहले इसे, जैसे कि मैंने बताया था कि इसके ड्राइव वोल्ट से दोनों साइड चेक कराऊंगा। सो देख सकते हैं आप सो किस प्रकार से आपको 42-44 के आसपास शो कर रहे हैं वन साइडेड। और दूसरा साइड भी हम चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों कि इस तरफ हमारा 46 आ रहे हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जितनी बार ट्रांजिस्टर आउटपुट के शॉर्ट होंगे उतने बार हमारे जो ये 39 ओम के जो रेजिस्टेंस लगे होते हैं वो वैल्यू शिफ्ट करते हैं, जिसके वजह से आपको टॉलरेंस में शो करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप इसे आप एडजस्ट कर सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, जब भी आप दोस्तों ड्राइव वोल्ट सेट करें तो 45 to 50 के बीच में होनी चाहिए दोनों साइड पे। चूँकि हमारा यहाँ मेन ड्राइवर कार्ड पे तो 50-50 है, चूँकि ये इक्वल हो चुके हैं 100% हमारा परफेक्ट है। बट देख सकते हैं किस प्रकार से इसमें एक रेजिस्टेंस चेंज है, जिसकी वजह से उसमें टॉलरेंस है अधिक है। और इसमें हमारा ओरिजिनल वाला लगा हुआ है, इसलिए इसमें इक्वल है, चूँकि ड्राइव वोल्ट 45 से 50 के बीच होनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, ऐसा अक्सर होता है इन सेटों में। सो इसके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बट हमारा मास्टर ड्राइवर कार्ड पे इक्वल होने चाहिए। ओके दोस्तों, मैंने सेट को किया ऑफ और उसके बाद हम फिर इसे प्रीसेट को हम चेंज करेंगे और फिर हम चेक करेंगे। ओके दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था कि ये OTC ख़राब है तो OTC को मैंने बदल दिया और ये जो भी कंपोनेंट देख रहे हैं सभी हमने चेंज कर देंगे। सो मैं ये प्रीसेट को बाहर निकाल चुका हूँ और ये हमारा 100 ओम की प्रीसेट है। सो फ्रेंड्स, आप ये 100 ओम की प्रीसेट है, इसे आप डाल लें ताकि आप इसे देख सकते हैं किस प्रकार से ये 100 ओम है। ओके दोस्तों, इसे डालने के बाद और मैंने ये TCB 100 के मैंने डाला टोन कंट्रोल और उसके बाद मैंने फिर सेट को देख सकते हैं किस प्रकार से आपको प्रीसेट लगाने हैं। सो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कई बार आपका कमेंट्स होता है कि सर आपने दिखाया नहीं, इसलिए मैं इसे भी आपको दिखा रहा हूँ किस प्रकार से लगाने हैं।
सो आप अगर नए हैं तो देख लें और सीख लें, जान लें। ओके फ्रेंड्स, और जब भी मैं आपको अक्सर बताता हूँ कि किसी भी कंपोनेंट्स को लगाने से पहले, जब भी सोल्डिंग करें उससे पहले आपको पेस्ट लगाना अनिवार्य है। इससे बेहतर सोल्डिंग मिलता है और हमारा पीसीबी का लाइफ बचा हुआ रहता है। ओके फ्रेंड्स, ऐसे मैंने सोल्डिंग किया और ऑन किया तो मैंने पाया कि ऑडियो हमारा ओके हो चुका है और इसी प्रकार से आप सुन सकते हैं। सो फ्रेंड्स, देख सकते हैं। ओके, इसी प्रकार से हमारे चैनल पर बने रहें। मेरा नाम है आलोक, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। ओके फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पे बने रहें, इसके लिए आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद। सो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।